बोला क्या मुझे बदलनी है दुनिया और तुम्हें बदलने हैं घर। करने से बातें हो जाती हैं ताजा, वो यादें कि कैसे करा मैंने शुरू था तब। कोई नहीं था मेरे साथ में रोने को, आईने में बैठा गुरु था बस। कहते थे लोग तेरे बस की नहीं था, मेरा दिल भी नादान था, मानता सच। पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती, अब कहता है आईना कहते हैं बड़ी बातचीत इंडस्ट्री के लोगों से, पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो देख। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी खुशी बकचोदी दोनों से भली बात थी। हमें रोका था बहुतों ने, परिवार कुछ मुझे तुम क्या ही रोकोगे। बिस्तर बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। संगीत को सब किया समर्पित, लिखे दिल से गाने हैं मेरे अमर गीत। बिगी पाक को सुन गया सफर बीत, मेरी बातें है रोनो मो कलर ग्रीट। मेरी माँ से पूछना मेरे बारे में, बाप से लड़ी वो बेटे को गाने दे साथ में खड़ी। मैं उसके सहारे से तो कैसे सोचा कि तूने हम मारेंगे। कितनी दफा मैं गिरा, कितनी दफा मैं उठा, कितनी दफा खुदा ने मुझे